गुड मॉर्निंग एवरीवन मु विभूति आपण मानक बहुत बहुत स्वागत करुच्ची ओडिशा चॉइस को। आज हूँ जून मास 5 तारिख बुधवार। चलतु सकाळ खबर उपरे नजर पकेबा पूर्व समस्त को सबुदिन पर रिक्वेस्ट वीडियो को शेष पर्यंत देखा सहित समस्ते वीडियो को लाइक आ चैनल को सब्सक्राइब करी पाखर आसुवा ऑल बेल आइकन दबाइवाई भूलिबे नहीं। यह सहित आपण मानकर केउं जिला निश्चय भावे कमेंट करेंगे और आपण एरिया रे किए जीतीचे निश्चय भावे कमेंट करेंगे। चलतु खबर उपरे नजर पकेबा। लेट्स स्टार्ट होचे गांधीनगर रे अमित शाहंकर ऐतिहासिक विजय। गुजरात सबुठारु हाई प्रोफाइल आसनरो पुणी थरे भाजपा टिकट रे निर्वाचन लड़ीथिबा केंद्र स्वराष्ट्र मंत्री अमित शाह 7 लाख अधिक भोट रे विजयी होइछन्ते। यह गुजरात इतिहास रे सबुठारो बृहत व्यवधान रे विजय बोली कहा जायचे। तांको विरोध रे कांग्रेस प्रार्थी सोनाल पटेल पराजित होइछन्ते। परवर्ती अपडेट होचे दिगपहंडी रे दम देखाइले सिद्धार्थ। तेबे बिजेडीगढ़ रे प्रथम थर जितिला बीजेपी। दिगपहंडी रे दम देखाइला बीजेपी। तेबे बिजेडीगढ़ रे विजयी हैला बीजेपी। तेबे बिजेडी रो प्रार्थी तेबे विप्लव पात्र को हराई विजयी होइछन्ति सिद्धार्थ महापात्र। परवर्ती अपडेट होचे 45,000 अधिक भोट रे लीड करिछन्ति पुरी लोकसभा प्रार्थी बीजेपी प्रार्थी संबित पात्र। परवर्ती अपडेट होचे 5 दिन रे ओडिशा छुईब मौसुमी। आउ 2 दिन पर्यंत जारी रहिब ग्रीष्म लहरी। आसंता 4 रु 5 दिन मध्य रे दक्षिण पश्चिम मौसुमी बायु ओडिशा छुईब। प्रथम राज्य रे दक्षिण ओडिशा रे किछि अंचल रे मौसुमी बायु प्रवेश करि पारे बोली भारतीय पाणीपाग विभाग पक्षर सूचना दिया जाइछे। तेबे 3 जून सुधा कर्णाटक रायसीमा एवं आंध्र प्रदेश रो किछि उपकूल अंचल रे मौसुमी प्रवेश करिछे। तेबे आसंता 4 रु 5 दिन मध्य रे सारा कर्णाटक गोवा और तेलंगाना समेत छत्तीसगढ़ और ओडिशार दक्षिणांचल रे मौसुमी प्रवेश करिबार संभावना थिबा सूचना आसी अछि। परवर्ती अपडेट होचे ओडिशा रे अपेक्षार अंत घटिला। ओडिशार लोकंकर बहुमत हासिल रे बे बीजेपी सरकार हैला माने मोदी सरकार हैला। वर्तमान सुधा ट्रेंड रे बीजेपी 78 आसन रे आगुआ आसन रे थिबा बेले सेहीपरि बीजेडी केवल 51 रे द्वितीय रे रहिছে। कांग्रेस को मिले 14 भोट गणित सहित राज्य रे लीड करिছে बीजेपी। एजाए होइथिबा गणना आसन रे राज्य विधानसभा रे बीजेपी 147 रु 78 आसन दखल कर सारिथिबा बेले पछरे पड़िছে बीजेडी। बीजेडी को मिले मात्र 51 आसन। कांग्रेस को मिले 14 सेहीपरि अन्यान्य को मिले 4टी आसन। सेहीपरि लोकसभा आसन रे बीजेपी 19 आसन दाखल कर सारिছে। तेबे द्वितीय स्तर रे तेबे बीजेपी 296 आसन दाखल करथिबा बेले कांग्रेस भी पूरा दम रे आगे चलছে। कांग्रेस को एजाए 236 आसन जीतिथिबा बेले अन्यान्य को मिले 22टी सूचना आसु अछि। परवर्ती अपडेट होचे निज पारंपरिक आसन रे पुणी बाजीमात कले नवीन पट्टनायक। हिंजिली रे कले विजय। हिंजिली रे जितिले नवीन। निज पारंपरिक आसन रो जितिले मुख्यमंत्री नवीन पट्टनायक। तेबे बीजेपी रो शिशिर तेबे मिश्र को हराई विजय लाभ कले नवीन पट्टनायक। प्राय 4,000 रु अधिक भोट रे नवीन जीतिथिबा सूचना मिली। तेबे 2000 मसीहार लगातार भाव हिंजिली आसन जीति आछन्ति नवीन। आ 2024 रे मध्य विजय धारा बजाई रखिछन्ति बीजेडी सुप्रीमो। परवर्ती अपडेट होचे ओडिशा रे रही चाकरी करबा को चाहुछन्ति तेबे आपणक पई सुवर्ण सुजोग। ओडिशा हाईकोर्ट रे बाहरिचे चाकरी। एने हाईकोर्ट तरफ एक विज्ञप्ति प्रकाश पाइছে। जो माने विस्तृत भाव में जानिबाकु चाहुछन्ति सेमाने ऑफिशियल वेबसाइट को जाई विज्ञप्ति देखिपारे। एही नियुक्ति माध्यम रे जूनियर स्टेनोग्राफर पदवी पूर्ण करा सूचना आसी अछि। परवर्ती अपडेट होचे जितिले अरुण हारिले प्रत्युष। तेबे नयागढ़ रे पुणी बाजीमात करिছে बीजेडी। नयागढ़ जितिले अरुण साहू बीजेडी प्रार्थी। विधायक प्रार्थी अरुण साहू चलित साधारण निर्वाचन रे विजय लाभ करिछन्ति बीजेपी प्रार्थी तुषार राजेश्वरी को परास्त करिछन्ति।
अरुण साहू सूचना रहुअछि। परवर्ती अपडेट होचे आंध्र प्रदेश रे टीडीपी रो विपुल विजय 9 रे शपथ नेबे आंध्र प्रदेश विशाखापट्टना। तेबे विधानसभा निर्वाचन रे विपुल विजय हासिल करिसंती चंद्रबाबू नायडूंकर तेलुगु देश। तेबे देशम पार्टी टीडीपी आंध्र प्रदेश मोट 175 आसन मध्यरु एकाकी टीडीपी 133 रे विजय हासिल करिथिबा बेले 3 रे आगुआ रहिছে। यार सहयोगी दल बीजेपी को 8 आसन और तेबे जनसभा पार्टी को 10 आसन रे विजय मिली। यही विजय पर आसंता जून 9 तारिख रे नायडू मुख्यमंत्री भावे शपथ नेबे बोली दल घोषणा करियछि। परवर्ती अपडेट होचे मंडीरो कंगना रनौत विजयी। हिमाचल प्रदेश मंडीरो कंगना रनौत विजयी हासिल करिसंते कांग्रेस प्रार्थी विक्रमादित्य को परास्त कर एक बड़ विजय हासिल करिसंते। हिमाचल प्रदेश मंडी लोकसभा आसन रे आगे रही कंगना रनौत। तेबे भोट गणति शेष पर फलाफल आसी जाइए जो कंगना रनौत विजयी हासिल करिसंते। परवर्ती अपडेट होचे निर्वाचन फलाफल ने मोदी को टार्गेट कले खड़गे। कहले मोदी होइछि नैतिक पराजय। लोकसभा निर्वाचन फलाफल आसीचे हेले एबेर ट्रेंड को मुताबक एनडीए को बहुमत मिलवा को जाउचे। एनडीए को 280 रो अधिक आसन मिलिबो बोली आशा करा जाउथिबा बेले इंडिया मेट को 220 आसन मिल पारे। फल भितर कांग्रेस अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे एक सांबादिक सम्मेलन करिसंते। से कहिसंते कि निर्वाचन फलाफल जनता फलाफल एही लड़ाई मोदी बनाम जनता बोली से कहिसंते। यह सहित से जनमत को सम्मान देउथिबा से कहिसंते। यह सहित से कहिसंते कि देशर जनता मोदी विरुद्ध रे भोट देइछंती तेणु नैतिक दृष्टि मोदी इस्तीफा दियंतु बोली कहिसंते। परवर्ती अपडेट होचे संबलपुर आसन विजयी होइछंती भाजपा प्रार्थी धर्मेन्द्र प्रधान। तेबे ओडिशार प्राय 19 लोकसभा आसन रे आगे थिबा बेले संबलपुर आसन विजयी होइछंती भाजपा प्रार्थी धर्मेन्द्र प्रधान। धर्मेन्द्र प्रधान को मोट 5,53,777 भोट मिलिथिबा बेले तांकर निकटतम प्रतिद्वंदी प्रणव प्रकाश दास को 4,40,793 भोट मिले। मोट भोट व्यवधान 1,12,984 रही। परवर्ती अपडेट होचे ओडिशा रे फुटिला पद्म। मुख्यमंत्री रेस रे एही नेता जानतु ओडिशा रे बीजेपी प्रार्थी किए मुख्यमंत्री हेबे। ओडिशा विधानसभा निर्वाचन 2024 रे भाजपा संख्या गरिष्ठता हासिल करिचे। मैजिक नंबर 75 छुईबा दल 80 की छुईचे। एही क्रम रे बीजेडी 55 भोट पाइचे। नवीन पट्टनायक दल अति शोचनीय भाव में परास्त होइचे। तेबे प्राय 25 वर्ष अर्थात 5 दशंधिर व्यवधान रे ओडिशा रे भारतीय जनता पार्टी सरकार हेबाकू जाउचे। एबे सबुठारो बड़ प्रश्न हेउचे भाजपार मुख्यमंत्रींकर चेहरा किए। तेबे सीएम दौड़ में अनेक नेतांकर नाम सामना को आसुथिबा बेले किछि नेता अग्रणी भाव में अछंते। सेमाने हेले ओडिशा रे 147 रु 75 विधानसभा आसन जीति भाजपा ओडिशा राजनीति रे आलोड़ना सृष्टि करिचे। तेबे बहुमत मिलिबा परे बे सबुठारो बड़ प्रश्न हेउचे राज्य रे मुख्यमंत्री चेहरा किए। एही मध्य जड़े बड़ केन्द्रमंत्रींकर नाम आगे रही से हेले धर्मेन्द्र प्रधान। तेबे केन्द्रमंत्री धर्मेन्द्र प्रधान पश्चिम ओडिशा अर्थात संबलपुर निर्वाचन मंडलीर लोकसभा प्रार्थी भाव में मैदान में ओह्लाइथिले। तांको तेबे टक्कर देउछंती बीजेडीर बड़ नेता प्रणव प्रकाश दास। तेबे धर्मेन्द्र संबलपुर बड़ विजय हासिल करिथिबा बेले तांको भाजपा पश्चिम ओडिशार चेहरा भाव में मुख्यमंत्री दायित्व देई पारे। सेहीपरि मुख्यमंत्री रेस रे द्वितीय बड़ चेहरा होचे संबित पात्र। से पुरी लोकसभा आसन लड़ी विजय होइछंती। सेहीपरि 2024 लोकसभा निर्वाचन पूर्व भाजपा ओडिशार राज्य सभापति को बदलाइथिला। वरिष्ठ नेता तथा पूर्वतन मंत्री मनमोहन सामल को राज्य सभापति भाव में नियुक्ति कराइथिला। समीर महांती स्थान नहीं सामल। तेबे मुख्यमंत्री पद दौड़ से मध्य जड़े शक्तिशाली प्रतिद्वंदी भाव में उभा होइछंती।
तेबे देखा जाऊ एबे कौन होउचे सिचुएशन आपणकर मत निश्चय भाव रखी। परवर्ती अपडेट होचे चाषी खाता को आसीबो पीएम किसान योजनार 17तम किस्ती 2000 टंका। यह सहित कालिया योजनार मिलिबो 2000 टंका। नवीन सरकार पुणी देबे कालिया योजनार टंका जहाँ एबे सूचना रहुचे। तेबे चाषी खातार वर्षर एबे प्रथम किस्ती टंका मिल पारे सूचना रहुचे। यह सहित किसान योजनार टंका मिलिबो 17तम किस्ती सूचना रहुचे। यही टंका 15 तारिख भितर मिलिबो सूचना आसुअछि। परवर्ती अपडेट होचे खोर्धारे बाजी मारिला बीजेपी हारिला बीजेडी। खोर्धा आसनରୁ विजयी हेले प्रशांत जगदेव। खोर्धारे जितिला बीजेडी बाजी मारिले बीजेपी प्रार्थी प्रशांत जगदेव। तेबे बीजेडी प्रार्थी राजेंद्र साहू को परास्त करी खोर्धारे बीजेपी प्रार्थी प्रशांत जगदेव विजयी होइथिबा सूचना आसी अछि। परवर्ती अपडेट होचे तेबे कहिथिले पांड्यान हारिले छाड़ी देबे राजनीति। दीर्घ 15 वर्षर व्यवधान पर ओडिशा रे फुटिबाकू जाउचे पद्म। नवीन पट्टनायकंकर बिजु जनता दल एबे बड़ पराजय मुखे अग्रसर हेउचे। राज्य रे भाजपा 81 आसन रे आगुआ थिबा बेले बीजेडी 47 आसन रे सीमित रहिছে। तेबे 15 वर्ष पर भाजपा ओडिशा रे सरकार गढ़िबाकू जाउचे। चलित निर्वाचन रे बीजेडी भाजपा मध्य रे राज्य रे कड़ा टक्कर देखिबाकू मिलेছে। तेबे भाजपा सरकार एठी मोदी सरकार ओडिशा रे गढ़िबाकू जाउचे किंतु पूर्वरो पांड्यान सरकार कहितले कि जदि ओडिशा रे बीजेपी सरकार गढ़े तेबे आमे छाड़ीदेबू राजनीति बोली कहिसंती। एबे छाड़ीबा पई सूचना आस्तिबा सूचना आसुअछि। परवर्ती अपडेट होचे बाजी जितिले वैजयंत पंडा 53,000 रु अधिक भोट रे आगुआ। तेबे वैजयंत पंडा पूरा आगुआ 53,000 रु अधिक भोट रे आगुआ अछंती वैजयंत पंडा। ए सबु दृष्टि देखिले वैजयंत विजय निश्चिंत बोली जना पड़ी। केन्द्रापड़ा लोकसभा आसन लढ़ी वैजयंत। तेबे विपक्ष रे थिले बीजेडी प्रार्थी अंशुमान महांती 53,000 भोट रे आगुआ रही जितिबा उपरे वैजयंत पथे। परवर्ती अपडेट होचे बुधवार आज श्रीमंदिर रे महाप्रभुंकर बनका लागी नीति अनुष्ठित हेब। तेबे आज बुधवार ज्येष्ठ कृष्ण चतुर्थी तिथि रे से विग्रह मानकर बनका लागी नीति अनुष्ठित हेब। एणु द्वितीय भोगमंडप भोग शेष हेबा परे आपत्य संध्या 7टारू तेबे टीकारू तेबे राति 10:30 पर्यंत सर्वसाधारण दर्शन बंद रहिबो आज। परवर्ती अपडेट होचे काम देलानी बीजेडी रो सेलिब्रिटी कार्ड हारिगले हिरोइन बड़चणा रे बीजेपी प्रार्थी अमर नायक विजयी। बीजेडी गड़े फुटिला फुल वर्षा हारिले बड़चणा बाजे। बड़चणा रे काम देलानी बीजेडी रो सेलिब्रिटी कार्ड वर्षा प्रियदर्शनी को हराई विजयी होले बीजेपी प्रार्थी अमर नायक सूचना आसी अछि। परवर्ती अपडेट होचे ओडिशा रे वार्धक्य भत्ता एबे 3000 टंका मिलिबो। ओडिशा रे जहा अपेक्षार अंत थिला एबे अपेक्षार अंत घटी अछि। ओडिशा रे बीजेपी सरकार माने मोदी सरकार आसी अछि। लोकंकर बहुमत हासिल करिए बीजेपी बहुमत आगे रही ओडिशा रे एबे बीजेपी सरकार हेबा पे जाउचे। जहाँ बे सूचना आसुअছে वार्धक्य भत्ता पूर्वर बड़ घोषणा करिथिला कि बीजेपी जदि ओडिशा रे बीजेपी सरकार आसे वार्धक्य भत्ता बुढ़ा बुढ़ी लोकों को मिलिबो एकाथरके 3000 टंका। तेबे इतिमध्य बड़ सूचना आसुअছে ओडिशा रे जेहेतु बीजेपी सरकार आसुअছে तेबे ओडिशा रे बीजेपी सरकार शपथ नेबा परे परे तेबे ओडिशा रे वार्धक्य भत्ता पाउथिबा लोक मानकु एकाथरके 3000 टंका मिलिबो। तेबे जहाँ सूचना आसुअছে तेबे यह सहित विभिन्न प्रकार प्रतिश्रुति मध्य देइतिले महिला मानकु 50,000 टंका सुभद्रा योजना रे मिलिबो। एपरि भाबे अनेक योजना घोषणा करिथिले। इतिमध्य बड़ अनाउंसमेंट रहितला वार्धक्य भत्ता एकाथरके 3000 टंका मिलिबो। धान क्विंटाल 3100 टंका होई जिवो जहाँ अपेक्षार अंत घटी अछि। ओडिशा रे बीजेपी सरकार आसीबा फल रे एबे वार्धक्य भत्ता एकाथरके 3000 टंका आर मास ठार मिलिबो सूचना आसुअछि। बस एही थला इनफॉरमेशन भिडियो शेष पर्यंत देखिथिबार बहुत बहुत धन्यवाद।